फ्रेंड अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ infoshare.com यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड, आज मैं आपसे अपने नाम की रिंगटोन, आप कैसे अपने नाम पे रिंगटोन बना सकते हैं उसका तरीका का शेयर करूंगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बने बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें। इससे ही होगा कि हमारी कोई भी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपने क्या करना है कि आपने गूगल प्ले स्टोर पे जाना है। तो फ्रेंड, इस पे गूगल रिंगटोन बनाने के काफ़ी सारे मेथड्स पहले भी यूट्यूब पे वीडियो पड़ी हैं। तो आप अपनी वेबसाइट से गूगल पे जाके वेबसाइट पे सर्च करें, उससे भी वीडियो बना सकते हैं। लेकिन मैं आपको मैंने एप्लीकेशन सर्च की है, वो बहुत ही कमाल की एप्लीकेशन है। तो उससे आप इजीली रिंगटोन बना सकते हैं। तो आपने इधर जो सिंपली लिखना है माई नेम रिंगटोन, तो इधर एप्लीकेशन आ जाएगी। तो ये फ्रेंड्स माई नेम रिंगटोन मेकर के नाम से ये एप्लीकेशन है। तो ये मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल की हुई है। तो जैसे आपको बताने के लिए गूगल प्ले स्टोर ओपन किया ताकि आप इजीली या परेशान ना हो, इजीली इसे इंस्टॉल कर लें। तो इसे बैक आ जाते हैं। तो फ्रेंड्स, ये मैंने पहले से इंस्टॉल की हुई है एप्लीकेशन, तो इसे अपने ओपन कर लेना है। तो ये कुछ इस तरह का इसका इंटरफेस आएगा। टैप टू स्टार्ट पे आप क्लिक करेंगे तो ये माई नेम रिंगटोन मेकर पे आपने टैप कर देना है। तो इससे ये एड्स फ्री नहीं होती हैं एप्लीकेशन, तो इस पे एड्स वगैरह भी चलती हैं। तो आप इसे ख़त्म कर दें। माई नेम रिंगटोन मेकर आपने टैप करना है। तो ये एड्स काफ़ी सारी है, इंटरनेट ऑन है इस वजह से एड्स आ रही हैं। तो आपने क्रिएट न्यू पे जाना है। तो इधर कुछ इस तरह का इसका इंटरफेस आएगा। तो ये ऐड प्रीफिक्स है, ऐड पोस्ट फिक्स लिखा हुआ है। ऐड प्रीफिक्स का अगर आपने अपनी रिंगटोन में हे, हाय, मिस्टर, मिस या इस तरह के कोई वर्ड चूज़ करना है तो वो आप इधर से कर सकते हैं। इधर इंटर नेम पे आपने नेम लिखना है जिस नेम पे आपने रिंगटोन बनानी है। तो मैं जो सिंपली इधर लिख दूँगा चैनल का नेम infoshare.com। तो पोस्ट फिक्स में आपको योर फ़ोन ये इस तरह के कुछ मिलेंगे। ऑलरेडी समवन इज कॉलिंग यू, टेक योर फ़ोन, इस तरह के कुछ मिलेंगी। आपने इधर किसी को भी क्लिक कर देना। तो इधर प्ले ये वॉल्यूम है, जिससे आप इसका वॉल्यूम अप एंड डाउन कर सकते हैं। और प्ले के ऑप्शन पे प्ले करेंगे तो ये infoshare.com your phone is ringing। तो ये प्ले हो जाएगी। सेव पे अगर आप क्लिक करेंगे तो ये सेव हो जाएगी। तो ये सेव हो रही है। तो इसके साथ ही शेयर है। शेयर से आप करेंगे कि अगर किसी को शेयर करनी है व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, ट्विटर पे, अगर आप नहीं है तो शेयर जो भी आपने रिंगटोन बनाई है वो शेयर ये इधर सेव हो गई। अगर आप सेट करना चाहते हैं एज अ रिंगटोन अपने मोबाइल फ़ोन पे तो इधर से सेट भी कर सकते हैं। तो इस एप्लीकेशन के और भी काफ़ी सारे फंक्शंस हैं। ये इधर से लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं आप, और फ्लैश अलर्ट सेटिंग है अगर आप, और ये कॉलर नेम अनाउंसर, अगर आपको कोई कॉल आए तो उसका नेम भी साथ ही रिंगटोन पे बोले तो ये कॉलर नेम अनाउंसर है। ये अच्छी ऐप है। तो इससे ये एप्लीकेशन से आप काफ़ी सारा फ़ायदा भी ले सकते हैं। वॉइस चेंजर की इसमें भी फैसिलिटीज़ हैं। और रिंगटोन कटर मेकर, अगर आपके पास कोई रिंगटोन है, आपने कोई रिंगटोन कट करनी है और काफ़ी लंबी रिंगटोन है, आप उधर से ये भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आएगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग।